अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू इजी लजीज फूड। इजी लजीज फूड में मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा नुस्खा जो सर्दियों में बहुत ही काम आता है। भाई सर्दियाँ स्टार्ट होने वाली हैं तो अक्सर सबको जुकाम और खांसी होती ही रहती है। और ये जो नुस्खा मैं आपको लिए लेकर आई हूँ, इस नुस्खे को आप अगर यूज़ करोगे तो आपको दवाइयों की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मैंने जिसको भी आज तक ये नुस्खा बताया है उसने दवाई को भूल ही गए हैं लेना। वो बस इस नुस्खे को यूज़ करते हो, जुकाम खांसी छू हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। इस नुस्खे को बनाना घर की ही चीज़ों से बनाया जाता है, बहुत ही आराम से बन जाता है। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कि आपसे मार्केट से कुछ अलग से लेकर आना है। बहुत ही कम टाइम में बन जाता है और बहुत ही लाभदायक है सर्दियों में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। ये देखिए, मैंने 1 कप पानी ले लिया है और ये मैंने छोटा सा एक अदरक का टुकड़ा लिया है, 2 लौंग ली हैं और 2 ही मैंने काली मिर्च ली हैं। ये मैं 1 कप बना रही हूँ। इसमें 1 कप बनेगा और ये बड़े के हिसाब से है क्योंकि इसमें 2 लौंग और 2 काली मिर्च है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी 1-1 कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले पैन लेते हैं और गैस को ऑन करते हैं। ये देखिए, फ्लेम ऑन कर दिया है। फ्लेम हमारा बिल्कुल स्लो होना चाहिए, हमको बिल्कुल धीमी धीमी आग पर इसको पकाना है। देखिए पानी डाल देते हैं 1 कप। देखिए इसमें सबसे पहले हम डालते हैं अदरक, जिसको हमने इमाम दस्ते में अच्छे से कूट लिया है। 2 लौंग डाल देते हैं और 2 डाल देते हैं इलायची। अब इसको ऐसे ही धीमी धीमी आग पर ऐसे ही आराम आराम से पकने देते हैं। ये जितना आराम से पकेगा उतना ही अच्छा बनेगा। बहुत ही टेस्टी भी होता है और बहुत ही अच्छा रहेगा, आप सबके लिए लाभदायक भी बहुत रहेगा। जुकाम खांसी में बहुत ही बेनिफिट मिलता है इससे। तो अब इसको ऐसे ही पकने देते हैं जब तक ये धीरे धीरे पक रहा है। आप तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए इसको ऐसे ही धीरे धीरे पकने देते हैं। ये देखिए, ये धीमी आग पर पक रहा है। अब देखिए इसमें सिर्फ 1 से 2 चम्मच ही इसमें पानी बचा है। अदरक, काली मिर्च और लौंग का अर्क अच्छे से इसमें निकल चुका है। अब इस कंडीशन में हमें डालना है, इसमें दूध डाल रही हूँ मैं। इसमें 1.5 कप दूध डालूँगी। ये देखिए दूध हमने इसमें डाल दिया है। अब मैं डालूँगी इसमें ½ टी स्पून से भी कम चाय की पत्ती, जो भी आप यूज़ करते हो। 1 टीस्पून इसमें डाल देते हैं चीनी। अब इसको ऐसे ही स्लो गैस पर धीरे धीरे इसको ऐसे ही पकाना है और बताती हूँ आगे फिर आपको क्या करना है। धीमी धीमी गैस पर इसको आप ऐसे ही पकाते रहें। ये देखिए ये अच्छे से बन रहा है और इसमें उबाल भी अच्छे से आ रहा है। हमें तब तक इसको पकाना है तब तक ये 1 कप ना रह जाए। हमने इसमें 1.5 कप डाला था, हमें ½ कप कम्प्लीटली इसको पकाना है। अगर ज़्यादा भी पक जाए तो और अच्छा है। ये जितना अच्छा पकेगा उतना ही अच्छा इसका रिज़ल्ट होगा। आप एक बार विश्वास करके देखिए, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। आप जुकाम खांसी को हमेशा के लिए बाय बाय कहने वाले हैं, वो भी बिना दवाई के। ये देखिए ये रेडी हो चुका है, अच्छे से ये पक चुका है। तो चलिए फ्लेम को हम ऑफ़ करते हैं और इसको सर्व करके बताती हूँ मैं आपको ये कैसे यूज़ करना है। ये देखिए फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। अब इसको इसमें छान लेते हैं। ये देखिए हमने 1.5 कप दूध रखा था और देखिए ये 1 से भी कम है। इतना आपको ये पकाना है और अच्छे से पकाना है। जितना अच्छा आप इसको पकाएंगे उतना अच्छा ही रिज़ल्ट आपको मिलेगा। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। बट इसको लेने के बाद आप 2 घंटे तक पानी को नहीं पिएंगे। अगर आप पानी पिएंगे तो फिर इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा आपको। इसको यूज़ करने के बाद आप 2 घंटे तक पानी ना पिएं, उसके बाद आराम से पी सकते हैं। जुकाम में होता है ना, सांस नहीं आती है एकदम से, बहुत ज़्यादा कोल्ड हो जाता है, खांसी बहुत हो रही है, तब उस टाइम पर आप इसको यूज़ करें। सुबह दोपहर शाम जैसे आप दवाई लेते हैं इस तरीके से ही आप यूज़ करें। आपको दवाई लेने की ज़रूरत भी नहीं होगी। आप मेरी तरीके से इसको ज़रूर ट्राई करें।
ट्राई करके आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं ये आपको कैसे लगा। मैंने जिसको भी अभी तक बताया है उन्होंने दवाई लेनी बिल्कुल छोड़ दी है, वो इसी को यूज़ करते हैं। पर्सनल हमारे घर में भी दवाई को नहीं लेते हैं जुकाम और खांसी में, इसको ही हम यूज़ करते हैं। तो आप भी इसको यूज़ करें। 100% आप भी अपनी दवाइयों को बाय बाय कहने वाले हैं सिर्फ इस नुस्खे के साथ। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जिन्होंने सब्सक्राइब कर दिया है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए और उनकी दवाइयों को बाय बाय कीजिए। तो चलिए मिलती हूँ अच्छी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।